हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग। वेलकम टू माय अंदर वीडियो। तो आज हम सुबह सुबह 5 बजे घर से बाहर निकल गए हैं। आज मोटो ब्लॉग बनने वाला है, जो कि हमारा चक्रधरपुर से जमशेदपुर तक का बनेगा। तो सुबह सुबह आ गया है, तो हम लोग को लगभग 8 बजे के आसपास पहुँचना है। देखते हैं पहुँच पाते हैं कि नहीं पहुँच पाते हैं। अभी तक निकला नहीं है, अभी निकलेंगे थोड़ी देर में। अभी बाइक से निकलना है अभी, तो सेफ्टी के लिए हेलमेट पकड़ लिया है। और बारिश का मौसम भी है, मौसम तो बना हुआ है बादल बादल। देखते हैं बारिश हो कि नहीं होगा। बारिश होने का असर तो लग नहीं रहा है, मगर फिर भी बैग में रेनकोट लेकर रखे हुए हैं। और ठीक है, फिर निकलते हैं थोड़ी देर में।
हाँ तो दोस्तों, अब हम पहुंच गए हैं जमशेदपुर बाय रोड, वो भी बाइक में। लगभग हम लोगों को 2 घंटा के आसपास में लगा हम लोग चकद्दरपुर से जमशेदपुर आने तक के लिए। और बोलने से तो रोड का परिस्थिति क्या ही बोलना है। आप लोगों को मेरा वीडियो में पूरा रोड दिखाई देगा। और जमशेदपुर पहुंचने के बाद में तो फिर और वीडियो रिकॉर्ड करने का मौका ही नहीं मिला, क्योंकि ट्रैफिक और भीड़ इतनी थी कि और हर जगह ट्रक्स चल रहे हैं। अब उस जगह से मैं हम उनका वीडियो रिकॉर्डिंग करने में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो रहा था। बाइक भी चला रहे थे और वीडियो रिकॉर्ड भी कर रहे थे। हाँ तो अब यहाँ पर इतना ट्रैफिक है कि मोबाइल निकालने का मौका बहुत कम मिल रहा था मेरे को। जगह जगह में ब्रेक, क्लच, एक्सीलेटर बस चलाते रहो। हाँ तो अभी हम पहुँच गए हैं एग्ज़ामिनेशन सेंटर। यहाँ पर देखिए हेलमेट, ये मेरा हेलमेट है, ये मेरा बैग और ये मेरा बाइक। और यहाँ पर देखिए सेंटर है। बाकी बहुत सारे बाइक से यहाँ पर रास्ते में पार्क कर दिया। तो लोकेशन साथी के पास में है लोकेशन। हाँ तो फ्रेंड्स, चलिए आज का छोटा सा वीडियो यहीं पर एंड करते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। ओके, थैंक यू और गुड नाइट।